चिड़िया मेला से एक बांसी खरीद के लेके आया। फिर उसकी बच्ची टिंकू चिड़िया को देके वो उधर से काम पे चला गया। टिंकू जब बांसी बजा रहे थे तभी वहाँ पे टिंकू की सौतेली माँ आया और टिंकू को बांसी को तोड़ दिया। फिर टिंकू चिड़िया जंगल में जाके रोने लग गए। उसकी रोने की आवाज से वहाँ पे टिंकू की माँ की आत्मा आई और उसके जादू से एक बांसी टिंकू को दिया और बोला, बेटा तू ये बांसी तब बजा पाएगी जब सभी फ्रेंड मेरे वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देगा।